एक नहीं अनेक क्लिनिकल ट्रायल्स से ये पता लगा है कि खांसी की सिरप, कफ सिरप से कुछ भी लाभ नहीं होता है, इससे खांसी नहीं रुकती है। फिर भी दुख की बात है कि हम लोग इनका उपयोग कर ही रहे हैं। खांसी की सिरप का उपयोग ना करें, जैसे अभी हमने देखा कि ये जानलेवा भी साबित हो सकती हैं।